नाजरीन, आपको अहम खबर दे रहे हैं। सरकारी हेलीकॉप्टर के इस्तेमाल की तहकीकात के ज़िमन में नैब ने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को तलब कर लिया। केस में साबिक वजीर आला परवेज खटक, ब्यूरोक्रेसी, सिविल एविएशन अथॉरिटी हुक्काम के बयानात भी कलमबंद किए जा चुके हैं। नैब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और मुतवक्के वजीर आज़म को आज पेश होने की हिदायत की गई है ताकि उनका बयान भी कलमबंद किया जा सके।